नमस्कार, मैं संजय सनम। यूट्यूब के सभी व्यूवर्स का हृदय से अभिवादन। व्यूवर्स, होली की ढेर सारी शुभकामनाएं, मंगल कामनाएं। इस बार की होली थोड़ी सी उदास है। फागुन की बयार में कुछ खामोशी है, क्योंकि कोरोना संक्रमण का डर है, इसलिए जगह जगह प्रतिबंध है। सिर्फ उन्हीं क्षेत्रों में जहाँ पर चुनाव चल रहा है, जहाँ पर चुनाव प्रचार चल रहा है, सियासती रैलियाँ हो रही है, वोट पड़ने हैं और सरकार किसकी बननी है ये निर्णय होना है, वहाँ पर होली के लिए कुछ अवसर हैं, यानी कुछ विशेष छूट हैं, उतने कड़े प्रतिबंध नहीं हैं, क्योंकि ये सियासत का तकाजा है। लेकिन जहाँ पर प्रतिबंध हैं, वहाँ पर जो होली के रसिक हैं उनके लिए वाकई में बहुत मलाल वाली बात है, क्योंकि हाथ में गुलाल है और सामने उसका वो अपनापन, अपना रिश्ता खड़ा है जिसे रंग लगाना है, लेकिन कहीं ना कहीं प्रतिबंध की बात है, सोशल डिस्टेंसिंग की बात है, इसलिए चाह करके भी उस रूप में स्पर्श नहीं कर सकते, उस रूप में स्वच्छंदता के साथ होली का एंजॉय नहीं कर सकते। ये बात बिल्कुल सच है, रसिकों के लिए बहुत मन में एक खटास वाली बात है। लेकिन एक होली अगर ऐसी है तो कोई बात नहीं, हम सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखेंगे और होली को उसी अंदाज में मन के उल्लास के साथ मनाएंगे। इस बार मन की भावनाओं से गहरा स्पर्श करेंगे, मन के एहसासों से स्पर्श करते हुए गुलाल लगाएंगे और अगली होली हम जिस तरह से मनाते आए हैं, ईश्वर से कामना करते हैं कि उसके बाद होली फिर हमारे अपने ही अंदाज में, अपने ही जिस तौर तरीके से मनती आई है फिर वैसी ही मनेगी। लेकिन इस बार की होली को अगर मैं कुछ पंक्तियों में अर्ज करूं तो मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं कि अब की बार होली में यह कैसी मजबूरी है, अब की बार होली में यह कैसी मजबूरी है, जोश है, जुनून है, रंग है, चंग है और गालियों की मिठास में गीतों का भी संग है, शरारतों का फागुनी मन है और भीगने को आतुर तन है, उधर आप हैं इधर हम हैं पर हमारे बीच में उस जालिम का डर है, पर हमारे बीच में उस जालिम का डर है, शायद इसलिए ये अजब सी दूरी है, शायद इसलिए ये अजब सी दूरी है, हाय ये कैसी मजबूरी है, हाय ये कैसी मजबूरी है। तो होली की ये मजबूरी जो कि इस वर्ष हम सबको देखने को मिल रही है, उसका दर्द है, उसका मलाल है और वही बात मैंने आप तक पहुंचाने की कोशिश की है। लेकिन होली पर भी दोस्तों कुछ सवाल है। होली को जिस बात के लिए जाना जाता है कि रंगों की विविधता के साथ एक प्रेम भरी मिठास के साथ इस तरह से लगाइए कि नफ़रतों को, शिकायतों को हमेशा के लिए भूल जाइए, मन के कड़वेपन को हटा दीजिए, ये कहा जाता है, लेकिन होता कहाँ है ये सवाल है। और तब कुछ पंक्तियाँ आप तक पहुँचाना चाहता हूँ, अगर आपको लगे कि बात सच्ची है, पक्की है और हकीकत की कसौटी पर खड़ी है, तब प्यार दीजिएगा, आशीर्वाद दीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, पंक्तियों के साथ जुड़ने की कोशिश कीजिएगा। होली में वो धमाल कहाँ है और रंगों की वो बाहर कहाँ हैं, अरे चेहरों को जो खिल खिला दे दिखता नहीं वो प्यार कहाँ है, कि होली में वो धमाल कहाँ है, रंगों की वो बाहर कहाँ है, चेहरों को जो खिल खिला दे दिखता नहीं वो प्यार कहाँ है, दर्द गम को धोने वाला खुशियों का अंदाज कहाँ है, बेर विरोध जो मिटा सके प्रेम का पैगाम कहाँ है, आते हैं त्यौहार मगर उल्लास का वो हार कहाँ है, और पिटे हुए से चेहरे दिखते मेकअप का चांस कहाँ है, होली में धमाल कहाँ है, रंगों की बाहर कहाँ है, और चेहरों को जो खिल खिला दे दिखता नहीं वो प्यार कहाँ है। बहुत ही मार्मिक पंक्ति अब आपको सुपुर्द करना चाहता हूँ, शायद ये आपके मन का भी दर्द हो कि लाल गुलाबी करने वाली, लाल गुलाबी करने वाली प्यार की गुलाल कहाँ है, और भाभी की चौनड़ को तर कर दे देवर को वो चांस कहाँ है, लाल गुलाबी करने वाली प्यार की गुलाल कहाँ है, और भाभी की चौनड़ को तर कर दे
देवर को वो चांस कहाँ है, गाल गलैया गीतों भरा फागुनी उपहार कहाँ है, और झूठी हंसी दिखाने वालों मन में मधुमास कहाँ है, झूठी हंसी दिखाने वालों मन में मधुमास कहाँ है, लाल गुलाबी करने वाली प्यार की गुलाल कहाँ है, भाभी की चुन्नड़ को तर कर दे देवर को वो चांस कहाँ है, होली में वो धमाल कहाँ है, रंगों की वो बहार कहाँ है, चेहरों को जो खिल खिला दे दिखता नहीं वो प्यार कहाँ है। कुछ कड़वा सच आप तक पहुँचाने की कोशिश की है। होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत मंगल कामनाएं, सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखिएगा। इस बार होली दिल से, मन से, शब्दों से, नज़रों से मनाइएगा, स्पर्श कम से कम करने की कोशिश कीजिएगा। अगली बार की होली हम कामना करते हैं उसी स्पर्श के साथ, उसी एहसास के साथ, उसी अंदाज के साथ, जिस अंदाज से बरसों पुरानी हम मनाते आए हैं। साहब ईश्वर कुदरत फिर हमें वही होली बख्शेगी, उसी प्यार, उसी अंदाज, उसी फुहार, उसी शरारत के साथ होली मनेगी। बहुत बहुत आभार, नमस्कार।